ड्रॉप बहुत दूर है, इसलिए मैं वहाँ पे जा नहीं रहा था। मैंने कहा छोड़ो भाई, क्या करना है इस तरह के ड्रॉप का। तो वो लेफ्ट, वो देखो चर्च की तरफ एक बंदा है, आपको नज़र आ रहा होगा। वैसे सच बताऊँ तो मुझे भी नज़र नहीं आया था, वहाँ से फायर आए थे। मुझे बाद में नज़र आएगा जब वो थोड़ा नीचे की तरफ आएगा। तो मैं खड़ा हुआ, मैंने कहा मुझे नज़र आ गया था बंदा। मैंने कहा छोड़ूंगा नहीं, लेकिन मैंने कहा पहले अंदर जाते हैं। और वो तो चर्च के अंदर था ना, उसको तो मारना इम्पॉसिबल ही था, समझ लो। स्कोप भी मेरे पास अच्छा नहीं था, और एक तो मेरी सेटिंग भी ख़राब हुई पड़ी है, और मेरे हाथ से भी उतरी हुई है। मुझे दोबारा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी अच्छी तरह, ताकि मेरे हाथ पे भी चढ़ जाए दोबारा। मैंने वॉइस थोड़ी ऊंची की ताकि मुझे वॉइस आए। मेरी हैंड फ्री कह रहा हूँ, हेडफोन था यार, छोड़ो यार जो भी था, हैंड फ्री है। हेडफोन मेरे नहीं है, हेडफोन मैं इस्तेमाल नहीं करता। हैंड फ्री को भी हेडफोन नहीं कहते हैं, वो अलग बात है बस। वो हेडफोन अलग होते हैं, हैंड फ्री अलग होती है। बोर्ड फायर मैं दे रहा था, लेकिन कोई आ नहीं रहा था। फायर आ रहे थे मुझे, फुटस्टेप्स भी आ रहे थे, फायर आ रहे थे, लेकिन मैं चाहता था कोई आए, आगे आए। लेकिन बड़े चालाक निकले ये लोग, वो कॉन्कर लोगों की तरह नहीं थे, जो कि अच्छी बात है चालाक, लेकिन मेरे लिए अच्छी बात नहीं थी। मुझे तो किल चाहिए था। मैंने कहा क्या, आ जाओ भाई आ जाओ, कोई तो आ जाओ, मुझे किल चाहिए, आ जाओ यार आ जाओ, मेहरबानी होगी। लेकिन कोई नहीं आया, मुझे चढ़ गया गुस्सा। मैंने कहा वैसे मैं गुस्सा किस पे तारता, कोई था ही नहीं। मैं क्या करूँ अब। 59 लोग अलाइव थे, जिनमें से एक मैं हूँ, यानी कि 58 लोग अलाइव थे बाकी, और जिसमें से कुछ बोट भी होंगे। मैंने नीचे स्मोक किया, मैंने कहा क्या पता स्मोक को देख के कोई फायर करे। एक्सक्यूज़ मी, अल्हम्दुलिल्लाह। स्मोक को देख के कोई फायर करे, लेकिन स्मोक को देख के किसी ने फायर ही नहीं किया ना, किसी ने स्मोक देखा। वह स्मोक भी मेरा ज़ाया गया, ज़ाया हो गया मेरा स्मोक। माई स्मोक हैज़ बिकम ज़ाया, मेरा स्मोक हो गया ज़ाया। तो हम, वो देखो लेफ्ट पे बंदा, वो जा रहा है, लेफ्ट ही है ना, हाँ लेफ्ट है। ये देखो मेरा कितना गंदा स्प्रे होगा। ये ये रुका, मेरी स्कोप की सेंसिटिविटी मुझे सेट करने वाली है। हाँ मुझे बताना, आपको मेरी सेंसिटिविटी देखनी है, मेरी सेट करने वाली है। सेटिंग मेरी ख़राब हो। अब उसके पास एक तो स्कोप भी अच्छा था, थोड़ी हाइट एडवांटेज थी उसके पास, इसलिए उसने मुझे मारा। उसके पास शायद 4x स्कोप था, यस 4x था उसके पास, और मेरी स्कोप की सेंसिटिविटी पूरी ख़राब हुई पड़ी थी, मैं कुछ नहीं कर सकता था। तो मैंने कहा बस आने दो, देखी जाएगी, जो होगा अच्छे के लिए होगा, बाकी आगे नहीं बोलूँगा, कॉपीराइट आ जाएगा। ये किसी और गेमर की लाइन है तो आगे नहीं बोल सकते। सो आ जा नीचे। वो देखो नीचे लेफ्ट पे जो दरख्त है, राइट पे जो दरख्त है ना पीछे वाला, उसके पास आ जाएगा वो, और मुझे बाद में पता चलेगा, मुझे उसकी बॉडी नज़र आएगी। वो देखो वहाँ पे है, वो हल्की हल्की पीक कर रहा था, मुझे वो नज़र आ रहा था। मैं उसकी तरफ फुल फोकस था, मैंने कहा तुझे जाने नहीं दूंगा। मौली थी मेरे पास, मैं मौली कर रहा था, मैंने कहा मौली क्या पता उस तरफ चले जाए, दूर थोड़ी दूर चले जाए, लेकिन नहीं गई, अफसोस अफसोस नहीं गई, उससे थोड़ा पीछे हो गई, और वो वहीं पे अटका हुआ बंदा। और एंड पे जो होगा ना, वो अब देख के हैरान हो जाएगी मेरे साथ एंड पे हुआ क्या है। वो देखो पीक किया, लेकिन पीक जल्दी से उसने अंदर कर लिया। ये अच्छी ट्रिक इस्तेमाल कर रहा था, दिमाग का इस्तेमाल कर रहा था। पीक देते साथ ही पीक हटा लेता था, दिखाई हटा लिया, दिखाया हटा लिया, पीक। इस तरह क्या होता है, एनिमी जो होता है वो कंफ्यूज हो जाता है। मेरे पिछले मैच में भी मैं इस तरह कर रहा था, मैंने सामने M16 से एक एनिमी नॉकडाउन किया, लेकिन पीछे से उसका टीममेट आ गया और मुझे मार दिया। यानी कि पीछे से आ रहा है और मुझे उसके फुटस्टेप भी नहीं आए, पता नहीं कैसा था, क्या हुआ मेरे साथ कोई नहीं जानता, अल्लाह बेहतर जाने। मैं उसी तरफ फुल फोकस था, मैंने कहा दूसरी तरफ से जाता हूँ, और उसे ना सब्सक्राइब सस्ते प्रमोशन। हाँ आप भी लोग भी सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दो, जिक्र ही मैं करना भूल गया वीडियो के दौरान। सब्सक्राइब कर दो यार आप लोग, सब्सक्राइब तो छोड़ो, व्यूज़ भी नहीं आते वीडियो पे। सब्सक्राइब करो यार, लाइक करो, शेयर करो वीडियो को,
और मुझे चैलेंजेस बताओ, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा अच्छी। और ये बोट ने फायर दिया और मुझे, मैंने कहा बोट ने भी अभी आना था और मुझे नहीं, ओ सॉरी बोट नहीं था, वही बंदा था। दो बंदे थे, लेफ्ट की तरफ आ गए थे दोनों, दो बंदे लेफ्ट की तरफ थे और एक मेरे राइट की तरफ था, दो तीन मेरे पीछे थे, मैं बीच में सैंडविच हो चुका था। और अब देखना मेरे साथ होता क्या है। मैं 2 मिनट खामोश होता हूँ, अब देखना। ये मैं वॉल पे चढ़ नहीं पा रहा था, पता नहीं क्यों, क्या हो रहा था, मैं वॉल पे नहीं चढ़ पा रहा था। चढ़ पा रहा, ये क्या यार, मैं उसको क्या हो गया, चढ़ पा रहा था यार, चढ़ पा, मैं दीवार पे नहीं चढ़ पा, छोड़ो, मैं क्लाइंब नहीं कर पा रहा था दीवार पे। मेरी उर्दू का पता नहीं क्या हो गया, दीवार पे क्लाइंब नहीं कर पा रहा था और मैं अटक गया था, लटक गया था और सटक गया था मेरे दिमाग से। अब ये देखना, ये देखना, 2 मिनट खामोश होता है, ये देखना। ये लगा लोडिंग पे, मेरा नेट सही आ रहा है, मैंने नेट चेक किया, फास्ट है एकदम सही है। वो मयर गेमिंग की वो लाइव स्ट्रीम की नोटिफिकेशन आई है, ये देखो लोडिंग से हटा, अब देखना। और ये मुझे बुलेट्स लग रही हैं, अब ये देखो, वाह नहीं वाह, ये मुझे कोई कमेंट में बताना है मेरे साथ हुआ क्या है। चलो इसी बात पे लाइक ठोको, और अगर आपका वीडियो पसंद है तो लाइक करो यार, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, और मुझे बताना कमेंट्स में वीडियो कैसी लगी। और अगर आपको कोई चैलेंजेस देखने हैं तो बताना। और अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे आपको अगली वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय, लव यू, अल्लाह हाफिज़।